अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी है निसान टीडा। इसमें प्रॉब्लम है जी, गाड़ी का स्विच ऑन करने पे ये सिक्योरिटी की लाइट स्टिल ऑन है। ये गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही है। देखें गाड़ी क्रंक हो रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। जब तक सिक्योरिटी की लाइट बंद नहीं होगी स्टार्ट नहीं होगी। प्रोग्रामिंग में जाना है, यहाँ से मैनुअल सिलेक्शन को में जाना है, यहाँ से मिडल लिस्ट में जाना है, इसका प्रोग्राम करते हैं। यहाँ से अबू धाबी, यहाँ से निसान टीडा तलाश करना है। ये निसान टीडा आ गया, इसको सिलेक्ट कर लेना आपने। C11 में जाना है, 9 मॉडल में जाना है, इसको सिलेक्ट कर लेना। नेट्स निसान में जाना है, ओके कर देना है। यहाँ से आफ्टर रिप्लेसिंग में जाना है, रिप्लेस ECM, ओके। ये दो कोड आपने याद रखने हैं, 5093 6693 6693। ये वाला हम ऐड कर देते हैं 6693। ये देखें सिलेक्ट कर ओके कर दिया। ये देखें सिक्योरिटी की लाइट ऑन है। यहाँ से इसको ओके कर देंगे। इंसर्ट इग्निशन की इनटू इग्निशन की सिलेंडर एंड टर्न इग्निशन स्विच टू ऑफ। तो हमारा पहले ऑन है, यहाँ से पहले इसको ओके कर लेते हैं। कम्युनिकेशन प्लीज़ वेट। अब वो कह रहा है कि की को बाहर निकालें और दोबारा की को सिलेंडर के अंदर इंसर्ट करें, फिर इग्निशन स्विच ऑन करें। आपकी सिक्योरिटी की लाइट 5 टाइम ब्लिंक करेगी। ये बंद किया, बाहर निकाला चाबी को, फिर दोबारा इंसर्ट किया, ये ऑन किया। ये देखें लाइट ब्लिंक कर रही है, 5 टाइम ब्लिंक हो गए, बंद हो गई है। यहाँ से इसको ओके कर देना, फिर ओके कर देना, फिर ओके कर देना। ये जी प्रोग्राम हमारा सक्सेसफुल हो गया। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। ले जी गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गई है। वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।